दोस्तों आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं ग्रीन एरो का वायरलेस माइक्रोफोन जो कि हम लोगों ने ऑर्डर दिया था और आज उसकी डिलीवरी हो चुकी है। तो ये रहा ग्रीन एरो का वायरलेस माइक्रोफोन जो कि व्लॉगिंग के लिए यूज़ किया जाता है। आप ये मोबाइल फ़ोन, आईफ़ोन या फिर आपके कैमरा के साथ भी इसे यूज़ कर सकते हैं। और अभी जो मैं वॉइस ओवर दे रहा हूँ वो उसी के साथ यूज़ कर रहा हूँ, तो आप इसकी क्वालिटी भी चेक कर सकते हैं। लगभग क्वालिटी तो सही है बिल्ड की, और ऑडियो क्वालिटी भी मैंने चेक किया है, तो इट्स अ डिसेंट वन। इस प्राइस में जो भी मिल रहा है काफ़ी अच्छा ही है। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग।